तो हेलो गाइस, अगर आप भी यूट्यूबर तो इस टाइप के बैकग्राउंड, मोशन बैकग्राउंड, साउंड इफेक्ट तो नीड होते होंगे, तो आपको मैं फ्री में देने वाला हूँ। इसके लिए सिंपली आप लोगों को कमेंट में लिखना है बैकग्राउंड, तो आप लोगों को मैं ये लिंक सेंड कर दूंगा सिंपली।